हेलो फ्रेंड्स, आज हम पालतू जानवर के नाम सीखेंगे। ए है गाय, ए है कुत्ता, ए है बकरी, ए है भेड़, ए है भैंस, ए है गधा, ए है घोड़ा, ए है ऊँट, ए है सुअर, ए है बिल्ली, ए है कुत्ता, ए है खरगोश, ए है बंदर, ए है भेड़। थैंक यू, बाय बाय।